अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखें हमारे घर कितना खूबसूरत सा मौसमी का दरख्त है जिस पे बहुत प्यारे प्यारे मौसमी लगे हुए हैं। बहुत खट्टे मीठे, बहुत मज़े के, जो कि अल्लाह का शुक्र है कि हम बड़े शौक़ से खाते हैं। और इसके साथ ही मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि एक दीवार है और दीवार के साथ देखें आप, दीवार में से किस तरह से एक प्लांट निकला है। तो अब ये प्लांट काफ़ी बड़ा हो गया है, तो आप देख सकते हैं। तो मैं आपको यही मैसेज देना चाहूँगी कि ज़िंदगी कहीं से भी स्टार्ट हो सकती है, तो इसलिए मायूस नहीं होना चाहिए। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।